हेलो फ्रेंड्स, मैं अभितेश फ्रॉम कंटेक्ट। ये फ्रेंड्स देखिए, स्पीड पोस्ट आया है भारतीय इंडिया से। ये दिल्ली से आया है अभी अभी रिसेंट तुरंत। और मैं इसको भी देखिए ओपन नहीं है, पूरा सील पैक्ड है। अभी मैं इसको ओपन करूँगा क्योंकि मैंने दिल्ली में मोबाइल दिया था ब्लैकबेरी का सर्विस करने के लिए। मैंने ख़रीदा था ऑनलाइन तो EM रिटेल से, तो उन्होंने ये पैकेट भेजा है। मैं सामने खोल रहा हूँ, देखिए उसमें मोबाइल निकलता है या और कुछ निकलता है, क्योंकि ये सब सील पैक्ड है। मैं उसको ओपन कर रहा हूँ। ये देखिए जो भी है आपके सामने मैं खोल रहा हूँ, इससे कि अगर इसके अंदर कुछ गड़बड़ चीज़ निकले तो पता चल जाए कि क्या है, सही चीज़ भेजते हैं कि नहीं कंपनियाँ। ये देखिए प्रवीण सिंह के नाम से है, ऋषि कपूर ने भेजा है। ये देखिए इसको मैं ओपन कर रहा हूँ। ये कंपनी जो है दिल्ली की, ऑनलाइन मैंने ख़रीदा था प्रोडक्ट eBay से। ये देखिए ये निकल रहा है बॉक्स को इन्होंने टेपिंग किया हुआ है। अब मैं इसके टेपिंग को भी ऑन कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने सुना है कि ऑनलाइन प्रोडक्ट जो आते हैं कुछ गड़बड़ आते हैं, और उसकी वजह से मैं इसको देखिए जो भी है सामने खोल रहा हूँ। ये देखिए ब्लैकबेरी लिखा हुआ बॉक्स है, और ये इसके अंदर ये पीस है मोबाइल। ये देखिए उसके बाद इसमें और क्या क्या है। ये देखिए चार्जर है और बैटरी भी है। तो दोस्तों इन्होंने मोबाइल तो सही भेजा है। अब हम इसको ऑन करके देखते हैं। ये सेट ऑन हो रहा है, तो सेट तो इन्होंने सही भेजा है। तो स्पीड पोस्ट से जो ज़्यादातर अफवाहें उड़ती हैं कि गलत चीज़ें आती हैं, लेकिन इन्होंने देखिए सही चीज़ भेजा है। तो धन्यवाद दोस्तों। आप देख रहे हैं ये ब्लैकबेरी का सेट मैंने ऑनलाइन इसको eBay से मंगाया था। एक बार हमने उसको सर्विस करने के लिए भेजा था। अब ये प्रॉब्लम यहाँ से दूर हो गई है और ये नया पीस आया है। अब हम इसे चेक करेंगे सही है कि नहीं है।